गाइस आपने पक्षी तो कई सारे देखे होंगे, लेकिन क्या आपने कभी इस दुनिया के सबसे सुंदर पक्षी को देखा है? जी हाँ, चलिए जानते हैं। गाइस ये पक्षी नकल करने में काफी ज्यादा माहिर होते हैं। जैसे ये दूसरे पक्षियों की गाना गाने में नकल कर सकते हैं और ये कुत्तों की तरह भौंकने की आवाज भी निकाल सकते हैं। और इतना ही नहीं, ये जानकर आपको और भी ज्यादा हैरानी होगी, ये कारों की तरह हॉर्न की आवाज भी निकाल सकते हैं। और गाइस ये पक्षी हैं ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाले लायर बर्ड, जिन्हें दुनिया का सबसे सुंदर पक्षी माना जाता है।